पेलन वंदन कर मूरख मन तर भव सागर पार, जो बेलन का मरम न जाने डूबेंगे मझधार। बेलन तेरी जय जयकार। बेलन के बलबूते चली थी मनमोहन सरकार। होए होए वावा वावा। कोई बात नहीं, देखो बेलन के बगैर रोटी नहीं मिलती और बेलन की हमें आरती उतारनी चाहिए। बेलन तेरी जय जयकार। हाय हाय। तेरे डर से बड़े बड़ों ने लिए लिया चरण सुधार। बेलन तेरी जय जयकार। आपने रामायण पढ़ी, सुना होगा कि राम बोला नाम था तुलसीदास जी का, जब जन्म लिया हुआ राम बोला के सिर पे बेलन भूत सवार। वो एक दिन भी पत्नी को नहीं छोड़ा करता, बरसात में भी वो लेने सुबह गई और शाम को लेने की चल दी। हुआ राम बोला के सिर पे बेलन भूत सवार। हुआ राम बोला के सिर पे बेलन भूत सवार। बन गया तुलसीदास लगी जब बेलन की फटकार। तेरी जय जयकार। ऐसी चोट लगी बेलन की, ऐसी चोट लगी बेलन की, हुई जिगर से पार। आए है राज पाठ तज भगे भरत री लिया कमंडल धार। बेलन तेरी जय जयकार। विद्योत्मा थी जन्म विदुषी, बचपन में ही बड़ी होशियार थी, तो पंडितों ने सोचा यार ये तो हमारी छक्के छुड़ा देगी, शास्त्रार्थ में भी हर एक तरह से हमें कुछ जीने ही नहीं थे, इसका ब्याह इसी जगह करें ताकि ये सीधी हो जाए। तो एक बावड़ा सा पंडित जी लकड़ी काट रहा था और जिसको काट रहा था उसी पे बैठा था। बोले इससे बढ़िया मूर्ख आदमी कोई नहीं मिलेगा उसके लिए। कालिदास के साथ शादी करवा दी। विद्योत्मा थी जन्म विदुषी कालिदास गवार। कवि कुल गुरु कहलाए काली बेलन चमत्कार। बेलन तेरी जय जयकार। सीधा सपट सरल सिंपल सा आए है ये बेलन हथियार। सीधा सपट सरल बेलन ये बेलन हथियार। जितना सीधा दिखे ये बेलन उतनी टेढ़ी मार। बेलन तेरी जय जयकार। बेलन वंदन कर मूरख मन, बेलन वंदन कर मूरख मन तर भव सागर पार। जो बेलन का मरम न जाने डूबेंगे मझधार। बेलन तेरी जय जयकार। बेलन के बलबूते चली थी मनमोहन सरकार। होए होए वाह वाह।
झंझटों के बीच में भी मुस्कुराइए, झंझटों के बीच में भी मुस्कुराइए, सुनिए किसी से प्यार के नगमे सुनाइए। जिंदगी को जीना है तो जिंदा दिली से जी, बैठ करके दो घड़ी हंसिए हंसाइए, बैठ करके दो घड़ी हंसिए हंसाइए।